आज एक मेरे पास ये डेल का लैपटॉप आया है। इसमें इशू क्या है, मतलब ओवरऑल सारा कुछ हो रहा है, बट एक बार ऑन करके देखते हैं। ऑन तो नहीं हो रहा, ऐसा क्यों? अच्छा, ऑन हो तो गया। देखते हैं क्या इशू है क्या नहीं है, अभी तो फाइनली समझ में आएगा। अगर गाना वाना बजा के भी देखें, लेकिन मैं सोचा क्यों नहीं एक छोटा सा 5 मिनट का एक वीडियो ही बना देता हूँ। थोड़ा इस पर मैं गाना प्ले भी करूँगा, लेकिन ये मेरा बजेगा नहीं। आप देख सकते हैं, मैं फुल वॉल्यूम दे देता हूँ इस पर, और यहाँ पे भी वॉल्यूम दे देता हूँ। ये मैं हर तरह से सेटिंग वोटिंग करके भी देख लिया, हार्ड डिस्क भी मैंने बाकायदा चेंज भी कर दिया, लेकिन फिर भी ये मेरा साउंड नहीं आया। तो मुझे फाइनली साउंड आईसी का ही फॉल्ट लग रहा है। तो चलिए मैं इसे एक बार ढक्कन खोल लेता हूँ, खोल कर दिखाता हूँ आप लोग को कि एक्चुअली क्या इशू था क्या नहीं था। साउंड मेरा चूँकि बज ही नहीं रहा है ये मेरा, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं लाइन भी मेरा ऑलरेडी चल रहा है, लेकिन ये साउंड इशू था, तो ये मेरा बज ही नहीं रहा। तो चलिए इसे एक बार पूरी तरह खोल लेते हैं। खोल रहा तो इसे मैं ऑलरेडी खोल लिया हूँ। आप देख साउंड वूंड तो सारा कुछ जैक उक सारा लगा हुआ है, लेकिन फिर भी ये मेरा बना नहीं रहा है। तो चलिए, आज तो मैं अकेले हूँ, मुझे कोई कैमरा पकड़ने वाला नहीं है, तो मैं इस बोर्ड को निकाल लेता हूँ, निकाल करके देखता हूँ क्या इशू है क्या नहीं है। तो मैं तो खोला हूँ, मैं आप लोग को थोड़ा डायग्राम के माध्यम से बता देता हूँ कि एक्चुअली क्या इशू था नहीं था। चलिए तो मैं डायग्राम पे चलता हूँ थोड़ा, क्योंकि मैं वहाँ पे तो आप लोग को बता नहीं पाया, लेकिन मैं थोड़ा सा एक्चुअली सोचा कि आप लोग को यहीं पे बता दूँ अगर आप। चलिए दोस्तों, मैं तो बोर्ड को खोला हूँ और मैं थोड़ा सा साउंड आईसी को दिखाता हूँ कौन साइड पे साउंड आईसी है मेरा। तो आप देख सकते हैं मेरे पास कोई पकड़ने वाला नहीं था, इसलिए मैं थोड़ा सा काम करके ही मैं सोचा आप लोगों को वीडियो दिखा देता हूँ। मैंने इसे थोड़ा पेस्ट वूस्ट लगा करके, और जो मेरा जो रेजिस्टेंस था तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा, बोर्ड में भी दिखा दूंगा और इसका डायग्राम में भी दिखाऊंगा कि आप मेरा किस में कौन सा बोर्ड में इशू था क्या था नहीं था। और ये जो मेरा जो रेजिस्टेंस वगैरह में जो सप्लाई होता है वो पहुंचता है नहीं पहुंचता है पर्टिकुलर, तो मैं आज अकेला हूँ इसलिए आप लोगों को दिखा नहीं पाऊँगा सप्लाई। तो ये मेरा ऑलरेडी वो आईसी का है, तो मैं आप लोग को बता देता हूँ आपको। ये मेरा साउंड आईसी है, ठीक है। आप इसका वगैरह पार्ट नंबर आप देख सकते हैं, LK035 ये इसका पार्ट नंबर है। और मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, और ये मैं तो पेस्ट को साफ करके कोई बात नहीं है, इसे तो साफ कर ही लूँगा। तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा मेरा जो पर्टिकुलर इशू जो था। साउंड आईसी मैंने चेंज भी करके देखा, लेकिन ये हुआ नहीं था। तो फिर मैं इसका सप्लाई चेक किया, तब मुझे सप्लाई में ही इशू मिला। तो ये मेरा ऑलरेडी बन चुका है। तो साउंड तो मैं लगा लिया हूँ, तो अच्छे को भी मैं CRO से चेक किया था, तो
तो ये मेरा बीपिंग का साउंड मतलब ओके है। तो इसका मतलब एक बार डिस्प्ले लगा के फाइनली इसको मैं चेक तो मुझे करना ही पड़ेगा, तभी हो पाएगा, नहीं तो अन्यथा नहीं कर पाएंगे। मैं आप लोग को डायग्राम में दिखा दूँ। तो ये देखिए, ये जो मेरा सप्लाई है, तो ये जो मेरा पॉइंट, ये जो रेजिस्टेंस है, इस वाला रेजिस्टेंस में मेरा प्रॉब्लम था, तो इसमें मेरा प्रॉब्लम था। तो बाकी मेरा सारा सप्लाई अवेलेबल था। तो मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ रेजिस्टेंस कहाँ पे है। किधर गया, देखिए ये जो मेरा रेजिस्टेंस है, ये जो आप देख रहे हैं, ये एक छोटा सा रेजिस्टेंस ये है। मैं थोड़ा सा आप लोग को जूम करके दिखा देता हूँ आपको, और बाकायदा इसमें आप देख भी सकते हैं कि मेरा साउंड ऐसी, ये जो आप देख रहे हैं ये जो मेरा इस आईसी, ये साइड मेरा 3.3 अवेलेबल था, ये साइड मेरा नहीं मिल रहा था, तो मैंने इसे चेंज कर दिया। तो चेंज करने के बाद पेस्ट भी पूरी साफ़ भी नहीं किया मैं, तो अब सभी साफ़ उफ करके फिर मैं इसे कसूँगा। कसने के बाद ओके करने के बाद ही बता पाऊँगा मैं आप लोग को। ये सप्लाई यहाँ मिल रहा था, ये साइड मिल रहा था, ये साइड नहीं मिल रहा था। तो और एक पिन नंबर 6 आप लोग को दिखाना चाहूँगा। ये जो पिन नंबर 6 है, तो ये कैपेसिटर है। तो पिन नंबर, ये जो कैपेसिटर है, इसमें मुझे सप्लाई मिल रहा था ऑलरेडी। तो ये पिन नंबर 6 है, आप काउंटिंग कर सकते हैं, 1 2 3 4 5 6। इसका कनेक्शन इसके साथ में, तो ये मेरा 3.3 वोल्ट सप्लाई भी मिल रहा था, और मुझे 1.8 का भी जो सप्लाई था। और पिन नंबर 4 में भी, मैं पिन नंबर आपको 4 भी आप लोग को दिखा देता हूँ। 1 2 3 4, इस वाले कैपेसिटर में आप देख सकते हैं, यहाँ पे मुझे 3.3 वोल्ट सप्लाई अवेलेबल था। और आपका जो ये जो आप लोग को मैं दिखाना चाहता हूँ, देख सकते हैं, ये जो मेरा जो ये मेरा 4 ये भी मेरा सप्लाई ओके था। ये भी जो आप देख रहे हैं, ये 1.8 का ये भी मेरा ओके था। जो मैं आप लोग को बता रहा था कैपेसिटर पिन नंबर 6 का, देख ये कैपेसिटर शो करता है वहाँ पे। तो ये कैपेसिटर पे मेरा ऑलरेडी सप्लाई था, ऑलरेडी यहाँ पे था, और इस वाले पिन में भी सप्लाई था। और ये भी रेजिस्टेंस के बाद ये सप्लाई नहीं, ये इधर मिल रहा था सप्लाई, इधर नहीं मिल रहा था ये सप्लाई। अब तो मैं ऑलरेडी सब लगा के ओके कर चुका हूँ। वो एक बार फाइनली साउंड सुनूंगा, इसे कसने के बाद ही इसको सुनूंगा मैं इसका आवाज़। तो इसमें साउंड का इशू था, कोई बड़ा प्रॉब्लम था नहीं इसके लिए। चलिए एक बार इसे फाइनली कस के देखते हैं कि क्या इशू है मेरा। ये मेरा एक्चुअली साउंड में मेरा देखिए, ये जो सेक्शन है आप देख सकते हैं, ये साइड मेरा, ये जो 3.3 वोल्ट का जो सप्लाई है, ये मुझे आपका पिन नंबर 6 पे मिल रहा था। और ये एक रेजिस्टेंस गया, और रेजिस्टेंस के बाद से ये मेरा यहाँ पे इस पॉइंट पे मुझे 3.3 वोल्ट का 3 वोल्ट सप्लाई इसमें अवेलेबल नहीं मेरा मिल रहा था इस पे। और बाकायदा और एक जगह 3.3 वोल्ट का सप्लाई है, ये आप देखो दिखाता हूँ। ये भी मुझे प्रॉपर मिल रहा था 3.3 वोल्ट सप्लाई। ये भी रेजिस्टेंस का एक साइड ग्राउंड बता रहा था, ये भी मेरा ऑटोमेटिक सही था। तो इस वाले ऐसे नहीं है, बिल्कुल ही एक तरह से साउंड ऐसी का बिल्कुल नया था। तो वो तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कर दिया हूँ, रेजिस्टेंस चेंज किया तो बन गया। और फिर मैं थोड़ा सा मैं और चेंजिंग मैं किया था इसमें, आपका 1.8 तो ये बन ही रहा था मेरा, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस का सप्लाई ये मुझे मिल नहीं रहा था, इसकी वजह से ये सप्लाई नहीं आ रहा था। आपका जब कभी भी साउंड का इशू आए तो डायरेक्ट आप साउंड का आईसी को मत चेंज कीजिए, क्योंकि इससे पहले कि आप देखिए उसमें पर्टिकुलर कि क्या क्या मेरा सप्लाई बना रहा है, और कौन कौन सा सप्लाई मुझे बनना चाहिए और मिलना चाहिए, वो आप पहले सबसे पहले आप देखिए, उसके बाद ही आप चेंज कीजिए। चाहे आप किसी कोई भी बोर्ड हो आपके पास या आपके सामने कोई भी हो,
ये तो एक छोटा सा है, क्योंकि मैं इसको वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि ये साउंड आईसी का इशू था, कोई बड़ा इशू था नहीं। तो मैं बस खाली खोला और सबसे पहले मैं सप्लाई चेक किया। तो सप्लाई चेक करने के बाद मुझे यहाँ पे नहीं मिल रहा था इस वाले पिन पे। तो इस वाले पिन पे सप्लाई नहीं मिलने के कारण मुझे ये चीज़ नहीं मिल रहा था। तो मैं ऑलरेडी ये सप्लाई भी मिल गया, बन भी गया है। और मैं आप लोग को थोड़ा सा कस के बताता हूँ। आप लोग को थोड़ा सा लगेगा टाइम, 15 मिनट जैसे कसना पड़ेगा मुझे। और कसने के बाद ही मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि ये बिल्कुल ही सेम चीज़। इसका पार्ट नंबर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है LAK034T। ये इसका पार्ट नंबर है बोर्ड का। ये मेरा साउंड ऐसी कि इस पर प्रॉब्लम था, तो इसकी वजह से ये नहीं आ पा रहा था। तो चलिए दोस्तों, अब एक बार कस के आप लोग को दिखाता हूँ। तो चलिए, मैं तो इसे पूरी तरह से कस भी लिया हूँ। और एक सेकेंड, मैं तो इसे पूरी तरह से कसा हूँ और आप लोगों को दिखा भी दे रहा हूँ। एक्चुअली ये लगा हुआ, अच्छा ऑन भी हो गया। अच्छा, होने के बाद एक्चुअली डायरेक्टली ऑन हो गया। चलिए थोड़ा डेट टाइम भी थोड़ा सेट कर देते हैं इसका। बिल्कुल लग रहा है नया साउंड का इशू। चलिए थोड़ा डेट टाइम भी सेव कर दे लेते हैं। आज हो गया आपका 1 फरवरी। अच्छा, टाइमिंग का नहीं, डेट का टाइमिंग है, पहले मंथ। एक मंथ हो गया, 20 2024 हो गया। आपका टाइमिंग हो गया 11:20। आपको प्रॉपर ढंग से इसमें बिल्कुल नया बायोस दिया हुआ है। ये जनरेशन 11 जनरेशन है। चलिए खैर कोई बात नहीं, 11 रहा 12 रहे, उससे कोई दिक्कत नहीं है। मैं रिपेयरिंग के लिए आता है मेरे पास, तो मैं सिर्फ सोचता हूँ कि रिपेयर हो जाए बस। तो चलिए AM ओके। अब यहाँ पे अप्लाई करते हैं, अप्लाई। अब यह सेटिंग सेव करना है, यस ठीक करना है, ओके कर देना है। उसके बाद से आपको यहाँ से एग्जिट हो जाना है। इसके बाद से ही मेरा विंडो खुलेगा और उसके बाद साउंड ऑन लगा के, गाना लगा के थोड़ा सा सुन लेते हैं, क्योंकि आवाज़ मेरा प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी तो समझेंगे कि ऑलरेडी मेरा हो गया, लेकिन मैं CRO से चेक किया था तो बिल्कुल सही बता रहा था। लेकिन फिर भी एक बार साउंड भी चेक करना बहुत ज़रूरी है। चलिए वॉल्यूम तो फुल पहले से ही था, गाना प्ले किया जाए।